चल मुड़ाओ मुड़ के। हाँ भाई यहाँ खुशी बचा है इसकी एक हेलो दोस्तों, मैं आपका अपना राम सिंह स्वागत करता हूं मेरे नए ब्लॉग में। तो आप सभी को मेरी तरफ से राधा अष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं। तो आज है राधा अष्टमी और मैं अभी निकल रहा हूं, तुरंत जा रहा हूं। थोड़ा मतलब गाड़ी सही करवानी है, गाड़ी में टायर वगैरह नया टायर लगवाना है। तो चाची भी जा रही हैं साथ में, तो चलिए चलते हैं। चल मुड़ाओ मुड़ के। चल ए भैया ये हम हैं और ये हमारे गाइस हैं। ये देखिए, ये हमारी फ्लोरो है। ये देखो ना भैया। चला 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 चल बे। ये क्या नहीं दोली हम चटा दिया। राम सड़िए अड़िया सड़िए यार कौन बोला? चलो गाइस देखिए, ये मेरी फ्लोरो है और मैं इसमें जाई घूमने, मतलब मेरी नहीं है, भैया की फ्लोरो है। इसमें बैठे घूम रहे हैं। सामने करी है। लाडले हॉकी निकाल हॉकी। तो गाइस मैं आ चुका हूँ कुमारगंज और चाची को दवा वगैरह लेना था। चाची दवा ले ली है और देखो मैं आ गया हूँ टायर की दुकान पे। मेरी गाड़ी में टायर लगवाना है। आप तो पीछे देख सकते हैं, मैं टायर की दुकान पे आ चुका हूँ और ये देखो गाड़ी अपनी खड़ी है। और ये भैया अभी बोलेरो में टायर लगा रहे हैं, उसके बाद इस वाली गाड़ी में टायर लगाएंगे। आगे वाला टायर नया लगेगा। तो अंश और बीरू भैया भी आए हैं, तो अभी हम चल रहे हैं उनसे मिलने, क्योंकि उनको साइकिल बनवानी थी। तो अभी वो आए हैं, बनवा रहे हैं कहीं और। तो अभी हम चलते हैं, पहले मेरी गाड़ी में टायर लग जाएगा, उसके बाद हम लोग यहाँ से चलेंगे। चाची वहाँ खड़ी हैं, वो देखो। उसके बाद हम लोग यहाँ से निकलेंगे। चाची साथ में इसलिए आई हैं क्योंकि उनको दवा लेना था। दवा ले ली है वो, और अभी मैं टायर वायर लगवा रहा हूँ। टायर लगवाने के बाद यहाँ से निकलेंगे, जाएंगे अंश और वीरू भैया जहाँ पे हैं वहाँ पे चलेंगे। From my mistakes, and I'm trying to make it better, but I'm only human. Some days it's hard to move on, so I keep fighting every day. I don't blame myself for my mistakes. तो गाइस फाइनली मैं आ गया हूँ घर और नहा धो के हो गया हूँ रेडी। लेकिन गलती किया ना कि अभी यार जा रहा हूँ मैं बाल कटवाने। बाल वाल बहुत बड़े बड़े हो गए हैं, तो अभी जा रहा हूँ, एकदम छोटे छोटे करवाऊँगा। तुरंत निकल रहा हूँ, अकेले जाऊँगा। I've learned from my mistakes, and I'm trying to make it better, but I'm only human. Some days it's
run. I'm only human. तो गाइस फाइनली डन हो चुका है। आधे घंटे बैठने के बाद मेरा नंबर आया और अभी देखो नए लुक में हूँ। कैसा लग रहा हूँ कमेंट में ज़रूर बता देना। और अभी निकल रहा हूँ घर के लिए, घर जाके नहाना भी है। तो आज के ब्लॉग को यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं कल के नए ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय। बाल कटवा के आ गया हूँ घर पे और अभी पता चला है कि जाना है एक जगह बर्थडे सेलिब्रेट करने, तो अभी मैं निकल रहा हूँ। चलिए वहाँ चल के दिखाता हूँ जो भी। चल भैया चल काट दे। अरे काट इधर देख, हे मिस्टी, इधर ये देख, अरे गाइस मजा आया, मजा आ गया। खाओ खाओ और खाओ, ये भी खाओ और खाओ खाओ जल्दी खाओ। हाँ